हाय, गुड मॉर्निंग। लगभग 11:53 हो चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये मेरा छोटा सा गोट फार्म है। पे मेरे 7 मेल किड्स है। अभी अभी बाहर से घूम के आए ये। बाकी की ये फीमेल्स सभी के सभी प्रेग्नेंट है। शिरोई फीमेल 6 मंथ, शिरोई मेल है ये। दिस इज ऑल्सो 6 मंथ ओल्ड। कुछ फीमेल्स यहाँ पे है। These are different types of goats. In the month of November ending or December starting, there will, after 3 months, there will be 25 to 26 kids. These are 7.